सो गाइस यही देखिए जो ब्रिज बन रहा है रेलवे की तरफ से, और ये तिलैया जंक्शन के लिए जाएंगे। और ये अभी फ़िलहाल मैं रजौली में हूँ, फुलवरिया डैम के पास, और ये देखिए आपका ब्रिज है। सो गाइस इतना सुंदर नज़ारा देख सकते हैं आप। ये ब्रिज कितना लागत में बन रहा होगा और कितनी मेहनत लग रहा होगा इसको बनाने में। और यहाँ देख सकते हैं, और यहाँ से आप एक सुंदर सा नज़ारा देख सकते हैं ये टनल का, और बहुत ही अच्छा नज़ारा देखने को मिल रही है, जो कि यही टनल है जो कि रजौली में बनाया जा रहा है। एक अच्छा व्यू मिलते हुए एक अच्छा सा शानदार सा जगह जो बीचों बीच जंगलों के बीचों बीच बनाया गया। इधर देख सकते हैं कुछ पशु बैठे हैं, गौ माता। सो गाइस देखिए गाड़ी स्ट्रगल करनी पड़ रही है, यहाँ पर बहुत चढ़ाव हो गया था इसलिए उतरनी पड़े हमें। एक अच्छी सी नज़ारा देखने को मिल रही है। और ये देखिए जो अभी काम कंटिन्यू अभी चालू है, देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे लेबर भाई बैठे हैं, इसको मेहनत कर रहे हैं। यहीं से देखिए भाई स्टार्टिंग है ब्रिज का, जो बन रहा है स्टार्टिंग पॉइंट यही है। और ब्रिज देख सकते हैं कितना शानदार। इधर देख सकते हैं ये झील है फुलवरिया डैम का, सॉरी झील नहीं, यह पानी है। लोग देखिए यहाँ से नीचे की ओर देखिए नज़ारा। सो गाइस इधर इतना अच्छा नज़ारा जो कि कम ही देखने को मिलेगा, और ये टनल के पास, और बहुत ही एक अच्छी मेहनत लागत से बनते हुए। और आगे की ओर देखते हैं और क्या क्या है। सो गाइस यू कैन सी, देखिए कितना नीचे है, और देखिए नीचे से एक बाइक वाला भी जा रहा है। इतना मतलब डर जैसा लग रहा है यार बहुत। और हम लोग टनल के ओर जाते हुए गाइस देख सकते हैं ट्रैक्टर वाला आ रहा है। देखिए भाई इतना संघर्ष करना पड़ रहा है, कितना संघर्ष। चलो भाई देख सकते हैं भाई हम लोग गिर गए हैं। बहुत ही संघर्ष और बहुत सारी बालू का रेत है, और मेरा राइडर थोड़ा परेशान है इस गाड़ी को लेकर, संघर्ष करना पड़ रहा है। और इसको देखें आगे बढ़ेंगे, देखिए हाल पैर का क्या हो चुका। आप देख सकते हैं गाइस कितना संघर्ष करना पड़ रहा है इधर चढ़ने के लिए। बहुत ही धूल, पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है। और हम लोग देखिए जैसे भी लगा है काम के लिए, बहुत ही मेहनत लग रहा है इस काम। अब एक आदमी पेशाब करते वीडियो आ गया था। चलिए अब देखते हैं, एक टनल की ओर जा रहे हैं। और देखिए ये टनल ध्यान से देखिए, बहुत ही अच्छा पहाड़ को अंदर ही अंदर काट कर देखिए टनल बना गया गाइस। और सो गाइस देख सकते हैं ये कितना ही बेहतरीन है, अंदर काम चल रहा है, कितना सारा मेहनत। और यहाँ पर मजदूर भाई लोग लगे हुए हैं, और ये बहुत एक अच्छा सीन, और ये रजौली के लिए एक अच्छा अचीवमेंट होगा कि यहाँ एक टनल पास हो रही है पहाड़ों को चीरते हुए गुफा बनाकर। सोचो कितना मेहनत लगा होगा इस ड्रिलिंग, किस तरह से इतना बड़ा बनाया गया भाई। बहुत ही अच्छा लग रहा है, और इससे पता चलता है कि कितना सारा दिन बर्बाद होगा और कितना मेहनत लगा हुआ, सबका समय इसी में लगा गया। और आगे देखते हैं। सो आगे एक ट्रक लगा है देख सकते हैं, और इधर का रास्ता भी इतना ख़राब है कि बाइक अंदर ला भी नहीं सकते थे। और देखिए हम लोग पैदल ही अपने पैरों के सहारे आगे बढ़ रहे हैं, और बहुत ही थोड़ा कष्ट लग रहा है, स्ट्रगल करना। आगे वो तो बढ़ गया, लेकिन आगे रास्ता ही नहीं, मना कर रहे थे लेकिन लड़का माना नहीं। देखिए कष्ट हुआ, रास्ता आगे नहीं है, वापस चले आओ रिटर्न। यहीं तक लास्ट है, लास्ट मतलब आगे तक है, लेकिन रास्ता है इधर से जाने का रास्ता नहीं हम लोग के लिए। तो थैंक यू। अब हम लोग वापस जा रहे हैं क्योंकि आगे जाने के लिए जगह नहीं बच रहे थे हम लोग, पैर तो पहले ही से ऑलरेडी गंदा हो चुका है। चलिए आगे फिर देखते हैं टनल के बाहर। अब वापस अपने बाइक के पास जाते हैं। देखिए सब भाई लोग घूमने आए हैं। जाने नहीं, रास्ता नहीं है जाने का।
सो गाइस बाइक के पास, और इधर देख सकते हैं यही टनल है और कितना मेहनत लग रहा होगा सोचिए इसमें। और एक बार थोड़ा थैंक यू भाई, बाय।